हेलो दोस्तों, ये अर्जुन का पेड़ है। आज हम इसकी छाल की चाय आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे घर के आगे ये अर्जुन का पेड़ है। हम आपके साथ ऐसी जड़ी बूटी शेयर करेंगे जो शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। अब इसकी हम छाल निकालेंगे। इस तरीके से हम पेड़ पर इनकी छाल निकाल लेंगे, खोद कर इसको। पेड़ पे से हमने इसकी छाल को निकाल लिया है। अब इसको हम प्लेट में रख लेंगे। इस तरीके से खोद कर हमने इसकी छाल को निकाल लिया है। अब इसको हम प्लेट में रखकर इसको 2-3 दिन के लिए हम इसको सुखा देंगे छाल को। 2-3 दिन हो गए, छाल हमारे अच्छे से सूख चुकी है। इस छाल को आप छाया या धूप में कहीं पे भी सुखा सकते हो। आप इसको कूट कर इसका पाउडर भी बना सकते हो, या फिर आप इसका रेडीमेड पाउडर भी मंगा सकते हो, ऑनलाइन भी मंगा सकते हो, या आप ये किसी किराने की शॉप पे भी इसका पाउडर ईजिली आपको मिल जाएगा। आप ये पाउडर अच्छी ब्रांड का यूज लें। मैंने यहाँ पर किराने की शॉप से ये पाउडर मंगाया है। एक बर्तन को हम गैस पे रख देंगे। गैस को हमने ऑन कर दिया। अब इसमें हम 2 कप पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर 1 कप चाय बना रही हूँ, तो मैं इसमें 2 कप पानी डालूंगी। अगर आप 2 कप चाय बना रहे हो तो आप इसमें 4 कप पानी ऐड करें। दूसरा कप भी पानी का हम इसमें डाल देंगे। अब पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। अर्जुन की छाल की चाय के मैं आपके फ़ायदे भी बताऊंगी आपको मैं। अर्जुन की छाल की चाय ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम की समस्या से बचाती है। इसकी चाय शरीर के खून को पतला बनाने में मदद करती है। पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब इसमें हम आधी चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर डालेंगे और इसको पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको चाय को अच्छे से पकाएंगे। इससे शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। अगर आप पाउडर की जगह इस छाल को पानी में भी डालकर भी चाय बना सकते हो। मैं यहाँ पर पाउडर यूज ले ही है लेकिन, या फिर आप इसको कूट कर इसका पाउडर भी यूज ले सकते हो। यह चाय डायबिटीज मैनेजमेंट में भी सहायक है। इसमें कैल्शियम मैग्नीशियम की अधिक मात्रा होने से हड्डियाँ मजबूत बनी रहती है, और यह लीवर की सूजन को भी कम करती है। जो डायबिटीज के पेशेंट है इसको इस चाय को ले सकते हैं। अर्जुन की छाल की चाय एक्स्ट्रा चर्बी को भी कम करती है। यह चाय खांसी जुकाम सर्दी से भी बचाती है। चाय को लगभग हमने 2 मिनट तक पका लिया है। अब हम एक कमान दस्ता लेंगे। इसमें हम 1 इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे। इसको हम इस तरीके से क्रश कर लेंगे। अदरक के टुकड़े को अदरक के टुकड़े को हमने इस तरीके से कूट लिया है। अब इसको हम चाय में डाल देंगे। आप इस चाय को सुबह सुबह खाली पेट ही पिए, या फिर आप इसको शाम को भी पी सकते हो। यह चाय हृदय रोग के लिए भी बहुत फायदेमंद है। चाय हमारे अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे थोड़ा सा। अब आप इसको गुड़ की जगह आप इसमें हनी भी डाल सकते हो। चीनी आप इसमें बिल्कुल ना डालें। चीनी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होती है। आप इस चाय को बिना गुड़ के भी पी सकते हो। अब गुड़ को हम चाय में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब गुड़ हमारा चाय में धीरे धीरे घुल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें, और कमेंट करके बताएं कैसा लगा आपको हमारा वीडियो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चाय को हमने अच्छे से पका लिया है। लगभग हमने इसको 3-4 मिनट के लिए पका लिया है। 2 कप पानी जितना हमारा 1 कप पानी हो चुका है। गैस को हम ऑफ कर देंगे। अब इसको हम कम कप में छान लेंगे चाय को। कप में हमने इस तरीके से चाय को छान लिया है। आप इस चाय को कप में ही छानें, स्टील के बर्तन में नहीं छानें। आप इस चाय को कप में ही छानें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। आप इस चाय को इस तरीके से सर्व करें। चलो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।